अभी थोड़ा चेंज हो गया, हल्का भी लग रहा है, लाइट चेंज हुआ थोड़ा सा, वो चेंज हो गया। लाइट भी लग रहा है, मुझे उठा के मैं कर रही थी ना, तो लाइट लग रहा है पैर में। पहले ज़्यादा जोर लगाना पड़ता था, प्रेशर हाँ, अभी कम हो गया प्रेशर, वो उठा रहे तो आराम से मूव कर मूव कर रहे हैं। तो ये पैर उठाने में मुझे ताकत लगानी पड़ी।